हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरे कैरियर प्लस चैनल में। तो आज हम बात करेंगे जो आरओ और एआरओ जो 2019 वाला जो एग्ज़ाम जो वो मतलब हो चुका है, इसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट का है ना। तो इसमें जो टाइपिंग टेस्ट कब हुआ है, आज हम उसी की बात करेंगे। ठीक है, तो हेलो गाइस, मैं डॉक्टर पंकज सिंह आपका स्वागत करता हूं अपने कैरियर प्लस चैनल में। आज हम बात करेंगे जो है इसका, आपने देखा होगा कि इसमें जो है लगातार इसकी जो वेबसाइट है ना, तो आप चाहे वेबसाइट जाकर चेक कर लीजिएगा मैंने ये क्यों लिखे हैं डेट। मैंने इसका जो एवोल्यूशन किया हुआ है ना, तो मैंने एवोल्यूशन करने के बाद ये देखा है मैंने लगातार नोटिस जारी हो रहे हैं। ठीक है, और मैंने वहाँ पे जो है वो कोर्ट में पता भी किया, कुछ हमारे सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं जॉब कर रहे हैं वहाँ पे जो है, तो हमने वहाँ से पता भी किया है कि मैंने सर ये बताइए कि इसका जो कब तक आएगा। तो बोले कि इसका जो है वो टाइपिंग डेट जो है वो कब तक घोषित होगी। ठीक है, मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, अभी ये पहले हम बात करें 21 सितंबर की थी। अगर मेरी बात पर विश्वास नहीं है ना, तो आप जो मेरी बात पर अगर विश्वास नहीं है तो आप नीचे जो है गूगल पे जाके जो है वो नीचे आप सर्च कर लीजिए। उसमें जो है मतलब सर्च करने के बाद जो है उसमें www.illahabad-highcourt.com डाल के जो है इसकी ऑफिशियल जो वेबसाइट वहाँ जाकर चेक कर लिए। रोज़ नोटिस जारी हो रहा है। देखो 21 सितंबर, 23 सितंबर, 25 सितंबर, 28 सितंबर, 30 सितंबर, 1 अक्टूबर, रोज़ जो है कुछ ना कुछ नोटिस जारी हो रहा है कि आप कहते हैं कि ये बताओ, इनसे अभी तक जो है डेट घोषित नहीं हो पा रही है। कहने के लिए, सही बताऊँ ना, कहने के लिए हर कोई कह देता है। जब इंडिया और पाकिस्तान, इंडिया या इंग्लैंड का मैच चल रहा होता है ना, तो अगर जीरो पे कोई बड़ा क्रिकेटर जो होते हैं, सचिन तेंदुलकर हो गए, सौरभ गांगुली या भी कोई विराट कोहली वगैरह, अगर जीरो पे आउट हो जाते हैं तो अगर इसकी जगह पे मैं होता तो मैं सिक्सर मारता। कहते हैं लोग बात। जब मैं देखता हूँ कहीं पे, तो अगर टीवी चल रही होती है, अगर कहीं पे मार्केट में जा रहे होते हैं, तो एक अरे ये जीरो पे आउट हो गया, बताओ इनसे ये बॉल नहीं तुम्हारी की। अरे भाई पहले वहाँ तक पहुँचता जाओ। आप कहना बहुत आसान होता है कि इस बॉल पे सिक्सर मारता मैं, तो बात वो है ना, अब कहने के लिए कह देते हैं। ये कम से कम आयोग में बैठे हुए अभी इनसे जो है 1 साल से 2 साल से रिजल्ट घोषित नहीं हो पा रहे हैं। कहने के लिए इतना बर्डन रहता है, मतलब इतना जो बोझ रहता है दिमाग में, बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है कि कई सारे एग्जाम की आपके इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो आरओ एआरओ के चक्कर में बैठेंगे नहीं, कई सारी चीज़ें रहती हैं ना, ग्रुप डी ग्रुप सी हो गया, इसके अंदर है ना आरओ एआरओ के अलावा जो कई सारी पोस्टर रहती हैं इसमें क्लर्की के, मतलब क्लर्क की निकलती हैं, है ना। इसके बाद अलग से निकलती सेपरेट जगह निकलती हैं इसमें भी कुछ, तो उसकी भी जो है इसमें जो कराते रहते हैं। और दूसरी बात, इसमें देखते हैं कि पोस्ट खाली है या नहीं है, सब कुछ देखना पड़ता है। हर कुछ कहने के लिए कह देते हैं अरे ये जरा सा लड़का प्रिंसिपल है, अब इसकी जगह मैं होता तो ऐसा करता, मैं स्कूल बड़े तरीके चलाता। अरे पहले पहुँच तो जाओ यहाँ तक। कहना बहुत आसान होता है ना। और बहुत से कमेंट मेरी वीडियो पर इतने मतलब डर्टी कमेंट करते हैं, बहुत ज़्यादा है ना। तो आज हम उसी की बात करेंगे जो है इसके अंदर कब तक इसका होगा। ठीक है, इसका जो विज्ञापन जो है, इसका जो टाइपिंग जो टेस्ट जो है, वो आपको जो टाइपिंग जो टेस्ट है वो आपको इसका जो नोटिस जो है अब सीधे अक्टूबर में चल रहा है। ठीक है, 1 अक्टूबर के दिन नोटिस का लास्ट था। अब इसका जो है इसकी आपको जो वैकेंसी जो है, इसका जो नोटिस जो है वो आपको 15 अक्टूबर में यहाँ लिख देता हूँ, है ना। इसका जो है 15 अक्टूबर को जो है इसका जो आरओ एआरओ का जो है मतलब जो नोटिस जो है जारी हो सकता है। क्या मतलब कि 15 अक्टूबर के बाद कभी भी जो है आरओ एआरओ का जो वो नोटिस जारी हो सकता है। जो इन्फॉर्मेशन वहाँ से मुझे मिली है उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, वो कहते हैं कि फेंकते हैं, ये है वो, फेंकना मेरा काम नहीं रहता है। ठीक है, मैं सही बताऊँ, जो इन्फॉर्मेशन मिलती है मैंने उनसे पता किया है। मैंने उनसे ये भी कहा था, जो मेरे एम्प्लॉयज़ जो जॉब कर रहे हैं, मैंने उनसे ये भी कहा था कि ये बताइए कि यार आपकी वजह से मुझे जो है शर्मिंदगी महसूस करनी पड़ती है अपने चैनल के माध्यम से, है ना। आप तो मुझे झूठा कहोगे, जो मैं इन्फॉर्मेशन वहाँ से निकालता हूँ। अरे चलो ठीक है, मेरी बात में अगर सच्चाई नहीं है तो और यूट्यूबर्स जो हैं आप उनकी वीडियो देखते हैं तो उनकी बात में कितनी सच्चाई है बताइए भाई। एक बात अगर आप मान के चलिए, अगर मेरी बात पर अगर आपको बिलीफ नहीं होता तो और आप यूट्यूबर्स की वीडियो देखते हैं तो क्या वो डेट बताते हैं, उस डेट का क्या विज्ञापन आ जाता है। वो केवल जो है कोई यूट्यूबर जो है वो नहीं बता सकता कि इस डेट को विज्ञापन आ जाएगा, क्योंकि ये सीक्रेट रहता है। पर हाँ, इतना पता रहता है कि इतनी तारीख तक जो है इसका विज्ञापन निकलने की संभावना पूरी रहती है। ठीक है, और मैं जो हूँ औरों की तरह के फुल यूट्यूबर तो हूँ नहीं, है ना, पार्ट टाइम यूट्यूबर हूँ, फिर भी मैं ऑथेंटिक न्यूज़ लेकर आता हूँ। ठीक है, तो इसमें जो है आप जब आपको जो ये टाइपिंग टेस्ट होगा तो इसमें कुछ जो होगा हमारे जो नीचे हमारे यहाँ कुछ सेंटर आया हुआ, तो उसमें भी ये वो इंस्ट्रक्शन थे, तो मैंने अपनी तरफ से ये जो इंस्ट्रक्शन बताए हैं कि अगर आपको किस किस का सामना करना पड़ सकता है। पहली बात मास्क है। ठीक है, अगर टाइपिंग टेस्ट अगर घोषित भी हो जाता है, इसका टाइपिंग टेस्ट अगर हो जाता है तो कम से कम मास्क का प्रयोग तो बहुत ज़रूरी है, बिल्कुल नाक तक बिल्कुल ढक के पहने। ठीक है, अभी तक आपने जितने भी एग्जाम देखे होंगे सभी में जो मास्क जो है पूरी तरीके अनिवार्य कर दिया गया और 500 रुपये शुल्क भी लगा दिया अगर जो मास्क पहन के नहीं आएगा। नेट का एग्जाम इस समय चल रहे हैं, नेट के एग्जाम में आप देख लीजिए मास्क बहुत जरूरी, सैनिटाइजर भी लेके आना अपने स्वयं का जरूरी रहता है। बहुत से करता है क्या, अरे भाई ये सैनिटाइजर तू दे दे अपना, ऐसा नहीं करना, सैनिटाइजर अपना ही लेके जाना
पड़ेगा। उसके बाद ना तो एंट्री रहेगी फिर, है ना, चाहे भले वो यूज़ हो या ना हो, ठीक है। इसके बाद सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना, है ना, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना बहुत ज़रूरी है। मतलब ये नहीं है कि चपक चपक के चल रहे हैं, रगड़ रगड़ के चल रहे हैं, टेम्पो में एक साथ बैठ के चल रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। ऐसा कि डिस्टेंस बना के चलना। अगर एक टेम्पो में 4 जन आते हैं तो 2 जन, एक इस कोने में एक इस कोने में, मतलब कहने का मतलब ये है डिस्टेंसिंग का पालन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि जो है जो टाइपिंग की डेट जो घोषित होगी उसमें इंस्ट्रक्शन आप देख लीजिएगा इस तरीके से मिलेंगे, ठीक है। हमारे यहाँ जो कॉलेज में जो लिस्ट आती है तो उसमें क्या रहता है, इंस्ट्रक्शन जो है वो निर्देश दिए गए हैं, तो मैं उसके अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ। यही इंस्ट्रक्शन जो आपको देखने को मिलेंगे आपके जो टाइपिंग लेटर जो होगा वो टाइपिंग टेस्ट वाला होगा, ठीक है। इसके बाद खांसते हुए सीखने का टिश्यू पेपर का इस्तेमाल। टिश्यू पेपर तो ज़रूरी लेके आना पड़ेगा। अगर आपने खांस दिया, छींक दिया, है ना, तो सीधी सी बात है, अगर मास्क हो गया, मास्क अगर होगा चेहरे पर लगा हुआ तो कोई बात ही नहीं है। अगर नहीं है तो टिश्यू पेपर आपका हो तो उसको खांसने छींकने का उसको फेंक दिया जाए अलग, ठीक है। वो भी आपको जो है साथ लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद सैनिटाइजर के बारे में मैंने आपको बता दिया। सैनिटाइजर आपको खुद का होना चाहिए, किसी का मांगना नहीं पड़ेगा, मांगना नहीं चाहिए, ठीक है। इसके बाद अनुशासनहीनता नहीं चलेगी बिल्कुल भी। जब ये होता है, क्या होता है, अगर अनुशासनहीनता आप करते हैं, बदतमीजी करते हैं ना, स्कूलों में आप देखते थे बड़े बड़े, हमारे खुद कॉलेजों में लड़के आते हैं इतने बड़े बड़े और वो होते बदतमीजी दिखाते हैं तो तुरंत जो कैमरे में रिकॉर्डिंग हो जाती है उनकी, और उनके साथ जो है कड़ी से कड़ी कार्रवाई होती है कि ये बताइए ये इतने बड़े होकर जो हैं अनुशासनहीनता कर रहे हैं तो इनके भी जो छोटे बच्चे होंगे उनके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो सीधी सी बात है यही चीज़। इसकी आपको जो टाइपिंग जो टेस्ट जो है वो आपको जो है 15 अक्टूबर के बाद कभी भी इसमें जो इसका नोटिस जारी हो सकता है, क्योंकि लगातार आप देख रहे हैं लगातार नोटिस आ रहे हैं, लगातार नोटिस चल रहे हैं। इसमें कोई देख लीजिए सितंबर में कितने सारे नोटिस जारी करे गए। तो इसका मतलब क्या है कि वहाँ पे क्या वहाँ पे कोई खाली कोई नहीं बैठा है, काम सबके लिए होता है। काम कहने के लिए आप कहते हैं क्या प्रिंसिपल तो ऑफिस में बैठे रहते, क्या काम इनका ये है वो है, इनकी जगह मैं होता तो अच्छा स्कूल चलाता। भैया कहने के लिए हर कोई कह देता है, कहने के लिए तो कह देता है हर कोई कि यह है वो, पहले वहाँ तक पहुँच तो जाओ, बाद में करना, सीधी सी बात है। तो सीधी सी बात यह है कि RO ARO कहने के लिए कि इस टाइपिंग टेस्ट को मैं निकाल दूंगा, पहले RO ARO प्री एग्जाम तो निकालो। जब RO ARO जब पहले प्री एग्जाम निकालोगे तभी तो मेन एग्जाम की तैयारी करोगे। पहले प्री निकला नहीं है और मेन की तैयारी सोचने लगे कि हम ये कर देंगे वो कर, ऐसा कुछ नहीं करना, ठीक है। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है टाइपिंग में भी, ठीक है। और टाइपिंग से संबंधित अगर आपको टाइपिंग कैसे करनी, शुरुआत कैसे करनी है तो मेरी ऑलरेडी जो है वीडियो बन चुकी है, कम से कम 150-200 वीडियो मेरे इलाहाबाद हाईकोर्ट की बनी हुई है, ठीक है। कम से कम 300 के आसपास वीडियो हैं, तो 300 में से 150-200 के आसपास जो इलाहाबाद हाईकोर्ट की वैकेंसी है की वीडियो ही है। और दूसरी बात उसमें क्या है, उसके अंदर जो है टाइपिंग टेस्ट कैसे करें, टाइपिंग की स्पीड कैसे बढ़ाएं, टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने के तरीके क्या हैं, तो ये चीज़ मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, ठीक है। आप जो है चैनल के जो वीडियो ऑप्शन है वहाँ जाके आप देख लीजिएगा, ऑलरेडी आपको वीडियो मिल जाएंगी बहुत सारी, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे कोई भी इन्फॉर्मेशन आएगी सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, ठीक है। प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल कैरियर प्लस। थैंक यू वेरी मच।